सब्सक्राइब करने के लिए आप मेन स्क्रीन पर सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। ये टोटली फ्री है, इससे आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल पाएंगे। हाय फ्रेंड्स, दिस इज सुमन गर्ग हियर। वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं दही बड़े, जिसे दही बल्ले भी कहा जाता है। देखिए कितने सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने हैं। तो फ्रेंड्स, इसे देखकर ही मुंह में पानी आ जाता है। चलिए हम हमारा प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बोल में 1 कप उड़द दाल लेंगे। अब इसमें मैं 2 कप पानी ऐड करूँगी और फ्रेंड्स, हमें इसे पूरी तरीके से पानी में 4 घंटे के लिए रखने देंगे और फिर इसका पानी अलग कर दाल को मैं मिक्सर में ट्रांसफ़र करूँगी। इसमें आप मिनिमम क्वांटिटी ऑफ वाटर लें। मैंने यहाँ पे 1/3 कप पानी का यूज़ किया है और फिर फ्रेंड्स, इसे मैं चला लूँगी। हमारा पेस्ट एकदम फाइन होना चाहिए, बिल्कुल भी दरदरा नहीं होना चाहिए। इसे मैंने एक बोल में निकाल लिया है और उसमें 1 टीस्पून सॉल्ट और 1/4 टीस्पून एसोफोइटा यानी कि हींग डाला है। 2 टीस्पून कर्ड डाला है। दही डालने से इसे हम जब फेंटेंगे तो ये बहुत फ्लफ़ी हो जाएगा। तो इन सभी कंटेंट्स को हम अच्छे से मिला लेंगे। हैंड्स की हेल्प से ही मैं इसे एक ही डायरेक्शन में कंटिन्यूसली फेंटूंगी। आप इसके लिए हैंड बीटर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे मैंने एक ही डायरेक्शन में घुमाया है ताकि जो एयर बबल्स है इसके अंदर ट्रैप हो जाए और ये बहुत ही लाइट और स्मूथ हो जाए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें ज़रूरत पड़े तो 1 से 2 टीस्पून पानी का भी आप इसमें डाल सकते हैं। इसे मैं कम से कम 7 मिनट के लिए एक ही डायरेक्शन में घुमाऊँगी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप देखेंगे आपका बैटर थोड़ा सा लाइट हो जाएगा, कलर भी इसका लाइट हो जाएगा। कुछ इस तरीके से ये दिखाई देगा, एकदम सॉफ्ट और फ्लफ़ी। तो ये बेस्ट है। इसका टेस्ट हम इस तरीके से कर सकते हैं कि इसका थोड़ा सा अमाउंट हमने पानी के अंदर डाला है और फिर आप देखेंगे इसमें फ्लोट करने लगेगा। अगर ये ज़्यादा डेंस होगा, इसमें पानी कम होगा तो ये नीचे बैठ जाएगा, ज़्यादा लाइट होगा तो ये बिखर जाएगा। अब हमने एक पैन लिया है, इसमें हमने ऑयल हीट किया है। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने तेल को हाई फ्लेम पर एक बार पूरा गर्म कर लिया है और फिर इसे मीडियम फ्लेम पर मैनेज किया है। इसके अंदर मैं छोटे छोटे अमाउंट बैटर की डालूँगी। सबसे पहले आप हाथ गीला कर लें और उसके बाद इनके पॉकेट्स इसके अंदर डालें ताकि वो आपके हाथ से चिपके नहीं और ईज़िली इसके अंदर राउंड शेप ले लें और फिर इन सब को मैं अच्छे से फ्राई करूँगी। फ्रेंड्स, इसे अगर आप हाई फ्लेम पर रखेंगे तो ये बहुत जल्दी बाहर से कड़क हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, और अगर आप बहुत लो फ्लेम में रखेंगे तो ये ईज़िली पूरा ऑयल अपने अंदर पी लेंगे। तो आप इसे बाद में मीडियम फ्लेम पर ही मैनेज करें। ये सारे पॉकेट्स का बैच एक बार डालने के बाद हम थोड़ी थोड़ी देर में इन्हें चला लेंगे। आप एक स्पून की हेल्प से भी इसके अंदर बैटर डाल सकते हैं, पर तब आपका स्फेरिकल शेप आना थोड़ा मुश्किल है, तो आप हाथ से इसे डालिए, वो बेटर है। हमें इन्हें तब तक चलाना है जब तक ये परफेक्टली गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते हैं। आप देख सकते हैं बड़े ना तो आपस में चिपके हैं और ना ही बॉटम से चिपके हैं। फ्रेंड्स, जब हमारे बड़े गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे और इस तरीके से आप देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है इनका। इन्हें मैंने बाहर निकाल लिया है। फ्रेंड्स, एक टेस्टिंग में आपको बताती हूँ। देखिए, ये मेरे पास एक बड़ी का पीस है जिसे मैंने कट ओपन किया है। ये अंदर से कितना एयरी और कितना जालीदार दिख रहा है और साथ ही ये कितना स्पॉन्जी है। तो हमें ऐसा ही टेक्सचर चाहिए। अब एक बोल के अंदर मैंने 2 ग्लास पानी लिया है और इसके अंदर मैंने ऐड किए हैं हमारे प्रिपेयर किए हुए बड़े। साथ ही इसमें मैंने आधा टीस्पून नमक भी डाल लिया है ताकि वड़ों के अंदर नमक आसानी से जा सके। इसे मैंने 1 घंटे के लिए रखा है। दूसरे बाउल में मैंने 2 कप गाढ़ा दही निकाल लिया है और इसे भी मैंने बीटर की हेल्प से अच्छे से बीट किया है। फ्रेंड्स, ये दही बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है हमारे वड़े में। तो इसके अंदर अब मैं ऐड करूँगी 3 टेबलस्पून पाउडर्ड शुगर यानी कि पिसी हुई शक्कर, और इसे भी मैं अच्छे से चला लूँगी। ये हमारा दही अब बनकर तैयार है। इसे मैंने अलग रख लिया है। फ्रेंड्स, इस दही को मैं 2 पार्ट्स में इक्वली डिवाइड कर लूँगी। एक जिसमें मुझे वड़े डिप करने हैं और दूसरा जिसे मैंने ऊपर से पोर करना है। तो फ्रेंड्स, अब आप देखिए हमारे वड़ों का साइज़ ऑलमोस्ट डबल हो गया है 1 घंटे बाद। ये कितने स्पॉन्जी और कितने अच्छे लग रहे हैं। तो इन्हें मैं अपने दोनों हाथों के बीच में दबाकर इतना पानी इसमें से अलग करूँगी कि वापस से अपने शेप में आ पाए, और इन्हें मैंने दही में डिप कर दिया है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको सारे वड़ों को स्क्वीज़ करके दही में डिप करना है, इनका शेप बिना बिगाड़े। तो अब इनको दही से अच्छे से कोट कर देते हैं। फ्रेंड्स, इन्हें अब इस तरीके से डिप कर मैं 10 मिनट के लिए रखूँगी। 10 मिनट बाद मैं अपनी प्लेटिंग स्टार्ट करूँगी। तो फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे हमारा सेटअप तैयार है और यहाँ हमने दही, चटनी, हरी चटनी और अलग अलग मसाले लिए हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं अपने प्रिपेयर किए हुए दही वड़ों को इसके एक प्लेट के अंदर लूँगी। एट अ टाइम आप 5 से 6 इसमें प्लेट करें।
और उसके बाद फ्रेंड्स हमने जो अपना दही अलग किया था उसे मैं इनके ऊपर पोर करूँगी। जितना ज़्यादा दही इसमें पड़ेगा उतने ही खट्टे मीठे हमारे दही वड़े होंगे। तो फ्रेंड्स अब खजूर और इमली की खट्टी मीठी चटनी हम इसके ऊपर डालेंगे। इसमें आप इमली को गुड़ के साथ भिगोकर थोड़ी देर के लिए रखें। और अब इसके ऊपर हमारी हरी धनिया की चटनी होगी। और उसके बाद हम इसके ऊपर लाल मिर्ची का पाउडर, फ्रेंड्स अब डलेगा इसमें सिके जीरे का पाउडर, काली मिर्ची, नमक, पुदीने का पाउडर और काला नमक। तो सारे मसाले डलने के बाद अब आप देखिए कितना स्पॉन्जी, कितना सॉफ्ट है। फ्रेंड्स होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर ऐसा है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और अपने कमेंट्स कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।